अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन। तो मैंने चिकन को फ्राई कर लिया है और बहुत अच्छे तरीके से रेडी कर लिया था चिकन को, जैसे मेरे घर वाले पसंद करते हैं उस टाइप से मैंने आज बनाया है। चिकन बनाने के बाद बच्चे रेडी हो गए थे रील बनाने के लिए। इंस्टा पे अपलोड की थी हमने रील, यूट्यूब पर अपलोड की थी। तो बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे रिपब्लिक डे के लिए। उन्होंने फ्लैग लिया और बहुत अच्छे से एक्शन भी किए। देखना नहीं भूलिएगा मेरे चैनल पर जाकर। फिर हमारे यहाँ पर आ गई थी मटर, फ्रेश मटर। और उसके बाद क्या था, नए चावलों के साथ मैंने मटर पुलाव बनाया। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगा, सबको बहुत अच्छा लगा। हम लोगों ने गार्डन में ही लंच किया था आज। उसके बाद बच्चों ने प्ले किया गार्डन में। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।